نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آج کا جو ٹاپک ہے قیامتی ہے کیونکہ پچھلے ہفتے پورا نہیں ہو پایا تھا انشاءاللہ پورا کرنے کی کوشش آج ہم کریں گے آج انشاءاللہ پورا کرنے کی کوشش کریں گے قیامت کا ٹاپک سورہ انفطار میں اللہ عز و جل فرماتا ہے اذا السماء انفطرت واذا الكواكب انتثرت واذا البحار فجرت واذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت واخرت پانچ آیتیں قیامت پہ صاف طور پہ قیامت میں اللہ عز و جل یہ پانچ آیتیں فرماتا ہے سورہ انفطار میں تیسویں پارے کی ہے یعنی جب آسمان پھٹ پڑے گا آسمان پھٹ پڑے گا ستارے جھڑ جائیں گے اور نہریں بہہ نکلیں گی جو نہریں ہیں بہہ نکلیں گی اس میں آگ نکل آئے گی اللہ کے حکم سے وَإِذَا الْقُبُورُ بُعْثِرَتْ اور قبریں اکھاڑ دی جائیں گی جو قبر ہے وہ اکھاڑ دی جائیں گی اور لوگ مدھو مکھی کی طرح نکل پڑیں گے جس طرح آپ مدھو مکھی کے چھتے پہ پتھر مارتے ہیں اور مدھو مکھی جس طرح نکلتی ہے اسی طرح ہم اور آپ قبروں سے نکلیں گے علمت نفس ما قدمت واخرت اور اس دن قیامت کے دن ہر انسان کو ہر شخص کو اپنے اگلے اور پچھلے اعمال کا پتہ چل جائے گا کہ اس نے کیا کیا ہے خاص طور سے اس دن عین وقت اس دن قیامت کے دن یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم اے انسانو تم کہاں چلے جا رہے ہو تم اپنے رب کی عبادت کیوں نہیں کر رہے ہو تمہیں کس چیز نے روکا ہے اپنے رب کی عبادت کرنے سے یہ اللہ عز و جل فرماتا ہے خاص طور پہ یہ عین وقت ہوگا جس دن قیامت برپا ہوگی یہ حال ہوگا اور پہاڑ روئی کی طرح اڑیں گے یہ ہوگا حال قیامت کا ایک مثال میں دیتا ہوں جب میں کالج میں پڑھتا تھا اپنی کالج کی مثال میں دوں گا جب میں انجینئرنگ کالج میں پڑھتا تھا تو اسٹوڈنٹ جو ہوتے ہیں ان کی الگ ہی دنیا ہوتی ہے یہ سب جانتے ہیں جو بھی طالب علم ہوتے ہیں ہم بھی تھے تو ہمارے کالج نے ہمیں کالج کے چیئرمین نے ایک انڈین کرکٹر کو بلایا تھا انٹرنیشنل کرکٹر کو بلایا تھا پروین کمار کو بلایا تھا تو ظاہر سی بات ہے وہ انٹرنیشنل کرکٹر ہے تو ساری بھیڑ اکٹھا ہو گئی ساری بھیڑ مطلب ہم بھی تھے اس میں جب ہم پڑھتے تھے انجینئرنگ کالج میں تو انجینئرنگ اسٹوڈنٹ جو ہوتے ہیں وہ اپنے میں ایک طریقے سے 30 مارکہ ہوتے ہیں کچھ ہوتے نہیں ہیں وہ تو سمجھتے ہیں تو یہ ہوتا ہے طالب علم ہوتے ہیں اسٹوڈنٹ ہوتے ہیں ایک جوش ہوتا ہے تو کہنے کا مطلب یہ ہے مثال دینے کا مطلب یہ ہے کہ جب وہ انجینئرنگ انٹرنیشنل کرکٹر آیا میرے کالج میں بلایا تو ہزاروں اسٹوڈنٹ اکٹھا ہو گئے ہزاروں صرف ایک جھلک دیکھنے کے لیے اس کی کہ کس طرح وہ شکل دکھ جائے شکل دکھ جائے وہ کام ہو گیا ہمارا تو دور سے ہم نے بھی دیکھا اس کو بس دور سے دکھ پایا کیونکہ بہت بھیڑ اکٹھا ہو گئی تھی ظاہر سی بات ہے لیکن دھیان رکھیے یہ مثال دینے کا مطلب یہ ہے کہ ہم لوگ اتنا زیادہ کسی بھی مشہور آدمی سے ملنے کے لیے اتنا زیادہ بے قرار ہوتے ہیں کبھی کبھار دیوانے ہو جاتے ہیں پاگل ہو جاتے ہیں خاص طور سے اسٹوڈنٹ طالب علم لیکن دھیان رکھیے ایک وقت ایسا آنے والا ہے جس وقت ہم اپنے پالنہار سے ملنے والے ہیں اپنے بنانے والے سے ملنے والے ہیں یعنی اللہ عز و جل اللہ سبحانہ و تعالی ہم اس سے ملنے والے ہیں اور ہر شخص ملنے والا ہے اللہ سبحانہ و تعالی سے چاہے ہم خواہش رکھیں یا نہ رکھیں چاہے ہم تمنا رکھیں یا نہ رکھیں اس چیز کی لیکن ہم اللہ سبحانہ و تعالی سے ملنے والے ہیں ایک دن ہم جس کی نقل کر رہے ہیں جس فلم سٹارز کی نقل کر رہے ہیں وہ بھی کھڑے ہوں گے میدان حشر میں اور ہم بھی کھڑے ہوں گے میدان حشر میں سب اکٹھا ہوں گے اللہ عز و جل کے سامنے اور سب کو اللہ سبحانہ و تعالی مخاطب کرے گا سب کا حساب کتاب ہوگا ہم غافل ہوتے ہیں مثال کے طور پہ کل ایگزام ہے کل مثال کے طور پہ کل فائنل ایگزام ہے اور فائنل ایگزام میں ہم پڑھ نہیں رہے ہیں ایک دم غافل ہے پارٹی کر رہے ہیں کھیل کود مچا رہے ہیں اور لوگ کہہ رہے ہیں کل فائنل ایگزام میں پڑھ لو بھیا نہیں تو فیل ہو جاؤ گے جیسے عام طور سے ماں باپ کہتے ہیں تو ہمارے نہ پڑھنے سے ہمارے غافل ہونے سے کل کا فائنل ایگزام ٹل نہیں جائے گا کل کا فائنل ایگزام ہو کے رہے گا چاہے ہم پڑھائی کریں یا نہ کریں
ये बात तय है, अगर कॉलेज ने, इंस्टीट्यूशन ने, स्कूल ने फला डेट तय कर दी कि इस डेट को फाइनल एग्जाम होगा, तो वो हो के रहेगा चाहे हम पढ़े ना पढ़े। इसी तरह अल्लाह अज़्ज़वजल ने एक डेट मुकर्रर कर रखी है कयामत की, वो आगे रहेगी चाहे हम नमाज पढ़े या ना पढ़े, चाहे हम अल्लाह की इताअत करें या ना करें, कयामत आके रहेगी। इस चीज़ की हमें तैयारी करनी चाहिए और इस चीज़ से हमें बेखबर नहीं रहना चाहिए। जब सारी इंसानियत की मौत आ जाएगी, सारी इंसानियत की मौत आ जाएगी, जब इसराफील अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया जाएगा कि तुम सूर फूको, तो सारी इंसानियत और सारी जिन जिन्नात सब मर जाएंगे, सब की मौत हो जाएगी। तो मौत के फरिश्ते, जाहिर सी बात है मौत के फरिश्तों का ये काम है जान निकालना। तो अल्लाह अज़्ज़ा वजल पूछेगा मौत के फरिश्ते से कि अब कौन बचा, मलकुल मौत से पूछेगा अल्लाह सुब्हानहु व तआला कि अब कौन बचा, सब तो मर गए। तो मलकुल मौत जवाब देंगे, या अल्लाह मैं बचा, आप बचे, इसराफील बचे, मिकाइल बचे, जिब्राइल बचे अलैहिस्सलाम। तो अल्लाह अज़्ज़ा वजल हुक्म देगा कि मिकाइल की जान निकाल लो, तो मिकाइल अलैहिस्सलाम की जान निकाल ली जाएगी। अल्लाह अज़्ज़ा वजल फिर पूछेगा मौत के फरिश्ते से, अब कौन बचा, तो मौत का फरिश्ता कहेगा मैं बचा, आप बचे, इसराफील बचे, जिब्राइल बचे। तो अल्लाह सुबहानहु व तआला हुक्म देगा कि जिब्राइल की भी जान निकाल लो, इसराफील की भी जान निकाल लो। अब अल्लाह अज्जा वजल पूछेगा अब कौन बचा, तो मौत का फरिश्ता कहेगा या अल्लाह मैं बचा और तू बचा, तू हमेशा जिंदा रहने वाला है। तो अल्लाह सुबहानहु व तआला फरमाएगा मौत के फरिश्ते से, मैंने तुम्हें जिस लिए पैदा किया था, जिस मकसद से पैदा किया था, वो मकसद तुम्हारा पूरा हो गया, जान निकालना, अब लिहाजा तुम भी अपनी जान निकाल लो। तो मौत का फरिश्ता मलकुल मौत भी अपनी जान निकाल लेगा, अब कोई नहीं बचेगा। अल्लाह सुबहानहु व तआला पूछेगा अब कौन बचा, तो कोई जवाब नहीं आएगा, सिर्फ अल्लाह बचेगा, सिर्फ अल्लाह। और अल्लाह अपनी मुट्ठी में, पंजे में दुनिया और सातों आसमान को रखेगा। यह हदीस है बुखारी की, मुस्लिम की। अपनी मुट्ठी में रखेगा जमीन और आसमान पंजे में, और पूछेगा कहाँ है वो बादशाह जो अपनी बादशाहत का दावा करते थे, कहाँ है वो जालिम जो जुल्म करते थे, कहाँ है वो, और कोई जवाब नहीं देगा। और अल्लाह अज़्ज़ा वजल खुद जवाब देगा कि मैं बादशाह हूं, बादशाहत मेरे लिए है, ताकत मेरे लिए है। तो यहां अल्लाह अज़्ज़ा वजल फरमाएगा कि ताकत सिर्फ मेरे लिए है, बादशाहत मेरे लिए है। जो तुम गुरूर करते हो, यहां पर बताने का मतलब यह है कि जो हम गुरूर करते हैं, तकब्बुर करते हैं, उससे कोई फायदा नहीं। आखिरकार हमें अल्लाह सुबहानहु व तआला के सामने इकट्ठा होना है और जवाब देना है, और फिर अल्लाह सुबहानहु व तआला जिंदा फरमाएगा इसराफील को, जिब्राइल को, मिकाइल को, और फिर दोबारा सूर फूकवाएगा, हुक्म देगा इसराफील अलैहिस्सलाम को, फिर सूर फूको, और फिर सूर फूका जाएगा, तब हम कब्रों से निकलेंगे। और जब हम निकलेंगे तो हदीस है मुस्लिम और बुखारी की, नंगे पैर और नंगे बदन निकलेंगे। तो आयशा रजी अल्लाह अन्हा ने पूछा, या रसूलुल्लाह अगर हर इंसान नंगा होगा तो क्या एक दूसरे पर नजर नहीं जाएगी? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बिल्कुल नहीं, वो इतना खौफ होगा, वो खौफ का इतना मंजर होगा कि कोई इंसान किसी पे ध्यान नहीं देगा, कोई इंसान। और सालों बीत जाएंगे, सालों मैदान हश्र में लोग इकट्ठा होंगे, जमीन एकदम फ्लैट हो जाएगी, ट्रे की तरह सपाट, और लोग वहां खड़े होंगे। कुछ रिवायत में आता है 50,000 साल तक कोई भी जजमेंट नहीं होगा, कोई भी किसी तरीके का कोई फैसला नहीं होगा। बुखारी की हदीस है, मैं बता, लंबी हदीस है, मैं शॉर्ट में लूंगा। तो वहां पे जब इकट्ठा होंगे लोग, सख्ते की हालत में होंगे, कोई हिल नहीं पाएगा उस दिन, बरहना एकदम। तो लोग आपस में मशवरा करेंगे कि ये हवलनाकी, ये खौफ, ये धूप हम बर्दाश्त नहीं कर पा रहे हैं, किसी ऐसे इंसान को ढूंढो जो हमारे बिहाफ पे, हमारे बिना पे अल्लाह अज़्ज़ा वजल से सिफारिश कर सके कि कम से कम हिसाब किताब तो शुरू हो,
क्योंकि हिसाब किताब शुरू ही नहीं होगा, तो खुद में इतनी ज्यादा दिक्कत होगी, इतनी ज्यादा परेशानी होगी, इतनी ज्यादा हैबत होगी, खौफ होगा हर इंसान को, कि हर इंसान अपनी जगह पर खड़ा रहेगा और आग फटी की फटी रहेगी सबकी। तो सब इंसान मशवरा करेंगे और आदम अलैहिस्सलाम के पास जाएंगे, आदम अलैहिस्सलाम के पास सारी इंसानियत जाएगी और फरमाएगी, ए आदम अलैहिस्सलाम, आप हमारे बाप हैं, हम सब के बाप हैं, सारे इंसानियत के बाप हैं, लिहाजा आप हमारे बिहाफ पे, हमारे बिना पे अल्लाह सुबहान व तआला के पास जाइए और हिसाब किताब शुरू करवाइए, ये शिद्दत की गर्मी हम बर्दाश्त नहीं कर पा रहे हैं। तो आदम अलैहिस्सलाम क्या जवाब देंगे? आदम अलैहिस्सलाम फरमाएंगे कि नहीं, आज मैं कुछ नहीं कर सकता, आज से पहले मैंने अल्लाह को इतने गुस्से में नहीं देखा जितना मैंने आज देखा है, आज मैं कुछ नहीं कर सकता। तुझे आदम अलैहिस्सलाम कहेंगे, आदम अलैहिस्सलाम कहेंगे कि मैंने फल खाया था और अल्लाह की नाफरमानी की थी, अब उसका क्या होगा जब मैंने फल खाया था अल्लाह की नाफरमानी की, जबकि अल्लाह ने उनको माफ कर दिया, पर उस वक्त उनको अपने गुनाह याद आएगा आदम अलैहिस्सलाम को। तुझे हम लोग कहाँ खड़े होंगे उस दिन, हम गुनाह करते हैं और हमें इस चीज की फिक्र नहीं होती, और आदम अलैहिस्सलाम यहाँ कहेंगे कि हमें नहीं मालूम भैया, मुझे नहीं मालूम कि मेरा क्या होगा, मैंने आज से पहले अल्लाह सुबहानहू व तआला को इतने गुस्से में नहीं देखा जितना मैंने आज देखा है, लिहाजा मेरे पास मत आओ, जाओ नूह के पास जाओ अलैहिस्सलाम, उनके पास जाओ, नूह अलैहिस्सलाम के पास पूरी इंसानियत जाएगी और कहेगी कि ऐ नूह अलैहिस्सलाम, आप 950 साल जिए, आपने 950 साल सब्र के साथ दावत दी, लिहाजा आप हमारे बिहाफ में, हमारे बिना पे अल्लाह सुबहानहू व तआला से दरख्वास्त करिए कि हिसाब किताब शुरू हो। नूह अलैहिस्सलाम भी कहेंगे नहीं, आज नहीं, आज मैं कुछ नहीं कर सकता। नूह अलैहिस्सलाम फरमाएंगे कि आज से पहले मैंने अल्लाह को इतने गुस्से में नहीं देखा, जाओ इब्राहिम के पास अलैहिस्सलाम, वो अल्लाह के दोस्त हैं, इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास पूरी इंसानियत जाएगी, इब्राहिम अलैहिस्सलाम भी यही कहेंगे कि नहीं आज नहीं, या नफ्सी ये नफ्सी, यानी आज मैं बच जाऊं यही बहुत है, आज मैं ही बच जाऊं यही बहुत है, आज अल्लाह सुबहानहू व तआला बहुत गुस्से में है, आज मैं कुछ नहीं कर सकता, जाओ मूसा के पास अलैहिस्सलाम, मूसा अलैहिस्सलाम भी यही जवाब देंगे, मूसा अलैहिस्सलाम कहेंगे जाओ ईसा के पास अलैहिस्सलाम, ईसा अलैहिस्सलाम भी यही जवाब देंगे कि नहीं आज मैं कुछ नहीं कर सकता, अब जाओ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, क्यों? क्योंकि वही है जिनके अल्लाह सुबहानहू व तआला ने आगे और पिछले गुनाह माफ कर दिए हैं, वही सिफारिश कर सकते हैं, और जब सारी इंसानियत जाएगी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, तो आप वसल्लम कहेंगे हाँ मैं सिफारिश करूंगा, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह की बारगाह में सजदादेर हो जाएंगे, सजदे में आ जाएंगे, और फिर अल्लाह सुबहानहू व तआला फरमाएगा, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना सर उठाइए और आज जो मांगना है, और आज जो मांगना है मांगिए, मैं आपकी सिफारिश कबूल करूंगा। फिर वहां से हिसाब किताब शुरू होगा। कभी कदार ऐसा होता है, अल्लाह ताला हम सबको बचाए हिसाब किताब से, ऐसा नहीं है कि सबकी मगफिरत हो जाएगी, पर अल्लाह सुबहाना व तआला से हमें ये दुआ मांगनी चाहिए कि हम लोग उन लोगों में से हो जिनकी सिफारिश हो जाए और आसानी से जन्नत जन्नतुल फिरदौस में चले जाए। कभी कदार ऐसा होता है कि किसी किसी इंसान से, देखिए बहुत बहुत ही अच्छी मिसाल मैं दे रहा हूँ, इंशाल्लाह समझ में आ जाएगा, किसी इंसान से हम कुछ नाराज हो जाते हैं और ज़्यादा नाराज हो जाते हैं, तो हम ये सोचते हैं कयामत के दिन मैं तो इससे बदला ले लूँगा, और आप सही भी होते हैं, मैं ये नहीं कह रहा हूँ आप गलत होते हैं, आप सही भी होते हैं और सामने वाला जालिम भी होता है, और आप ये कहते हैं कि मैं अल्लाह के सामने अल्लाह की बारगाह में तुमसे बदला लूंगा, और जब आप और सामने वाला पहुंचता है अल्लाह की बारगाह में, कयामत के दिन पहुंचेगा भी, तो आप अपनी दलील भी रखेंगे, अपना केस भी रखेंगे, या अल्लाह इसने जुल्म किया, मैं इसको माफ नहीं करूंगा, मैं इसको माफ नहीं करूंगा, आप भी माफ मत करिए, तो अल्लाह वहां पे देखेगा, केस तोला जाएगा और आप जीत भी जाएंगे, मिसाल के तौर पर आप जीत भी गए और वो केस आप
जीत गए और वो सामने वाला हार गया, वहां पे तो आप खुश हो गए। लेकिन जो 5,000 केसेस और है आपके, 10,000 केसेस जो आपके और है जो होने वाले हैं, उनका क्या? अल्लाह सुभान व तआला फरमाएगा, ठीक है एक केस तुम जीत गए, अब अपनी नमाज लाओ। सबसे पहले हिसाब किताब नमाज का होगा, नमाज खत्म कर दूंगा एक मिनट में, नमाज लाओ अपनी। आप एक केस तो जीत गए, फिर नमाज आएंगी, अल्लाह सुभान व तआला पूछेगा कि तुम्हारी नमाज में क्या तुम्हें ध्यान था अपने बिजनेस का, क्या तुम सोचते नहीं थे? तो हम कहेंगे जी हाँ या अल्लाह जरूर था। क्या तुम खाने के बारे में नहीं सोच रहे थे? तो हम कहेंगे या अल्लाह जी मैं सोच रहा था। तो किस बात की नमाज? जीरो। तो नमाज खत्म, मामला खत्म। तो यहां पे हमें जहन्नम में डाल दिया जाएगा अगर नमाज सही नहीं हुई, तो सब मामला खत्म। इसीलिए अल्लाह सुबहाना व तआला से हमें दुआ मांगनी चाहिए। तो कहने का मतलब ये है कि हमें दूसरों को माफ करने की ताकत रखनी चाहिए, क्योंकि अल्लाह सुबहाना हुआ ताला कयामत के दिन, फैसले की नजर से नहीं देखेगा, मतलब फैसले की नजर से देखेगा इंसान को, सॉरी फैसले की नजर से देखेगा, लेकिन इंसान जन्नत में जाएगा जब अल्लाह उसको रहमत की नजर से देखेगा। अल्लाह सुबहाना हुआ ताला फरमाएगा तुमने दुनिया में फला इंसान को माफ किया, लिहाजा मैं तुम्हें माफ करता हूं, जाओ जन्नत में। तो हमें माफ करने की ताकत रखनी चाहिए, क्योंकि अल्लाह गफूर रहीम है, अल्लाह माफ करने वाला है, अल्लाह जज करने वाला है। तो अल्लाह सुबहान व तआला से हम ये दुआ करते हैं आखिरी में कि हमें जन्नतुल फिरदौस में जगह मिले और कयामत के दिन हिसाब किताब बहुत आसान हो, क्योंकि वो बहुत ही सख्त मंजर है जो कि मैं बयान नहीं कर सकता। जितना पता है, जितना कुरान हदीस में है वो मैं बता रहा हूँ, वो मंजर उसी तभी पता चलेगा जब हम वहां होंगे। तो अल्लाह सुबहान व तआला से हमें दुआ मांगनी चाहिए कि कयामत का दिन आसान हो हमारे लिए, हश्र का दिन आसान हो और हिसाब किताब आसान हो। वाकुदाना अलहमदुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।